अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद अलियास तो तुसा दे देते मेरे यूट्यूब चैनल अलियास व्लॉग। उम्मीद करें ना तुम दोस्त खरीत ना लो सो तो चंगे हो सो। अस तो पिछली वीडियो जा खाई कैसे तो आपको पोल्ट्री फार्म दिखासूँ, यानी कि पोल्ट्री चूज़ा तो दिखासूँ। तो उस बाद तो पूरा पोल्ट्री फार्म दिखासूँ भाई कितना लंबा होंदा है, तो कितना चूज़ा भी होंदा है, तो किमें हिसाब किताब होंदा है। चलो मैं आपको थोड़ा जिहा इनका मुआयना कराऊँ तो दिखाऊँ चाह ये कूलिंग पैड या इन पानी उतों मोटर के जरिए आंदा है, पैपों के जरिए ये गीला होंदा है। तो इसकी नाल बाद अंदर ठंडी हवा आती, पर वो सामने बहुत दूर पर पखे लगे खड़े बड़े वो खिंच के हवा इतनी ठंडी ठंडी हवा जिमें अपने सारे को लगती है कूलर वाला पखा होता जिमें ठंडी हवा आ रही है, ये भी वो हिसाब है। तो ये त्रै साइडा एक साइड ये खड़ी है, जिमें एक साइड वो सामने वहदा पे फ्रंट साइड वहनी पई है, वो नाल बैक साइड वहनी पई है। इन थोड़ा बहुत आपको टी वी दिखाने चाह तो मुकम्मल वीडियो आपको बना के इंशाअल्लाह अगले ब्लॉग दिखासूँ। तो चलो मैं आकर थोड़ा जो आपको ये मुआयना कराऊँ चाहो तो अभी पखा नहीं मुआयना करा रहे हैं कई बार। तो ये है वाटर लाइन फीड लाइन के पर हुए तो चूज़ा पानी शानी पींदा है, सामने पीने भी वधन ये देख दिनों ये पानी पींदा खड़ा, ये सामने फीड खाने खड़े ये सामने। शेड की काफ़ी लंबाई है। चलो हूँ तो वीडियो बनाने बनाने बहुत सारा टाइम लग गया सी, चलो थोड़ा थोड़ा करके तो दिखा देसूँ। तो थोड़ा जी ले कि मजीद लेकिन सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, लाइक फॉलो लाजमी करे सो कि आने वाली वीडियो नवी तो नवी वीडियो तो दिखाऊँ।